हाय फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, फिट फाट होंगे। आज हम सीखेंगे कि बच्चों को कैसे हैंड फीड करवाई जाती है। उसके लिए हमें ये एक सिरिंज चाहिए, साथ ये लोहे की निज़ल चाहिए स्टील की, और साथ ये हैंड फीड फार्मूला एक मैं यूज़ करता हूँ। और भी मुख्तलिफ है, मैं ये वाला यूज़ करता हूँ, ये भी बेहतर है। और ये गर्म पानी चाहिए, एक बर्तन चाहिए, स्पून चाहिए। इसमें अब हैंड फीड डालते हैं। हैंड फीड आपने हमेशा याद रखना है कि हैंड फीड ना ज़्यादा पतली हो ना ज़्यादा गाढ़ी हो, ठीक है। नॉर्मल सी हो जो आसानी से बर्ड को हज़म हो जाए। तो पानी आपने रखना नीम गर्म, ठीक है, ना ज़्यादा गर्म हो ना ज़्यादा ठंडा हो। इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसको देखते हैं मिक्स करके, अगर एक और ज़रूरत होगी ये और डालेंगे थोड़ा। इसको नॉर्मल सा कर लेंगे कि आसानी से बर्ड खा ले, उसको कोई इन्फेक्शन ना हो, पेट ना उसका ख़राब हो, ठीक है। इसको अच्छे से हिला लिया, ये हमारा रेडी हो चुका है। अब बर्ड्स के पास चलते हैं। बर्ड्स फुल जो है ना माशाल्लाह हेल्दी हैं, एक्टिव हैं। ये खुद फीड लेते हैं, स्पून से भी लेते हैं, लेकिन मैं सिरिंज से जो है ना टाइम की वजह से करता हूँ। स्पून से खुद भी ले लेते हैं। ये हमेशा आपने एक चीज़ याद रखनी है, परिंदे की राइट साइड जो होती है ना, उधर से आपने नोज़ल ऐड करनी है और थोड़ा सा नीचे लेके जाना उसकी क्रॉप तक, ठीक है। ये इसको हमने करवा दिया, अब ये दूसरे को करवाएंगे। ऐसे बारी बारी जो है ना इसको करवाती है। मैं फिट फिट करता हूँ, आपने जो है ना परिंदे की राइट साइड पे जो है ना इसको रख के करवाना है, ठीक है। लेफ़्ट साइड पे होती है सांस की नाली, वो परिंदा एक्सपायर हो जाता है। ये हम कितनी आसानी से इसको फीड करवा रहे हैं, माशाल्लाह फीड बड़ी अच्छे से लेते हैं। लवर्स को करवा रही है, बजी को भी करवा रहे हैं। तो ये है कि दो तीन चीज़ें आपने जो है ना ध्यान रखनी है। सबसे पहली चीज़ है कि आपको जो है ना गर्म पानी चाहिए, ठीक है, जो ज़्यादा ना गर्म हो ना ज़्यादा ठंडा हो, ठीक है। वो आपने लेना है, उसमें हैंड फीड मिक्स करनी है, और हैंड फीड इतनी होनी चाहिए ना ज़्यादा पतली हो ना ज़्यादा गाढ़ी हो, ठीक है। थर्ड वन चीज़ ये है कि परिंदे की राइट साइड पे चोंच के उधर से नोज़ल ऐड करनी है और क्रॉप तक लेके जानी है। लेफ़्ट साइड पे कभी भी नहीं करना, आपका पीस एक्सपायर हो जाएगा। बड़े मज़े से फीड लेगा, ना बाहर फेंकेगा, तो आपका जो है ना हेल्थी एंड एक्टिव रहेगा। ये वाली नोज़ल जो मैं यूज़ करता हूँ, इसमें ये होता है कि अच्छी तरह आपको मिक्स करनी पड़ती है, ठीक है। अगर थोड़ा सा भी फ़र्क इसमें रह जाए ना, तो ये इसमें हवा बढ़ जाती है, अटक जाती है, ठीक है। अच्छे से मिक्स करना है हैंड फीड को। ये आप देखिएगा, मैंने 2 दफ़ा किया है, मुँह से पीछे खींची है, ये अटक जाती है, ठीक है। ये आराम से हो रही है।